नमस्कार। लीजिए प्रस्तुत है मेरी एक छोटी सी प्रस्तुति। माँ। माँ होती है, चाहे वह पशु पक्षी हो या इंसान। आज देखा मैंने संघर्ष करते हुए एक माँ को। भले ही है वह पक्षी, पर है वह एक माँ भी। तिनका जोड़ वह पहले घोंसला बनाती है। बच्चों की एक आवाज़ पर वह दौड़ी चली आती है, उनका पालन पोषण करती है, पेट उनका भरती है और इस क्रूर दुनिया से रक्षा उनकी करती है। माँ होती है। वह इंसान नहीं जो उम्र भर रिश्ता निभाती है, साथ कुछ पल का ही सही सच्ची निष्ठा से निभाती है। माँ होती है। एक दिन घोंसला खाली कर उड़ चले सारे उन्मुक्त गगन में। फिर आना चिड़िया तुम उसी घोंसले में, मैं इंतजार करूंगी तेरा इसी मौसम में। एक रिश्ता सा बन चुका था मेरा उस चिड़िया से, आती थी देख उसे माँ की याद मुझे। उसने भी संघर्ष करके इसी तरह हमें पाला है। वो पक्षी है, नहीं रख सकते अपनी माँ का ख्याल, पर हम इंसान हैं, हमें रखना है अपनी माँ को संभाल।